आजकल मौसम बहुत ही तेज़ी से बदल रहा है और जिसे देखो सर्दी खांसी हो गई है, तो उसके लिए मैं बनाना पसंद करती हूँ ये काढ़ा, जिसके लिए मैंने ली है एक छोटी इलायची, 3-4 लौंग, 3-4 काली मिर्च के टुकड़े और एक आधा इंच का टुकड़ा या आप 1 इंच का भी ले सकते हैं दालचीनी का, और 3-4 पत्ते लिए हैं मैंने तुलसी के। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो मैं इसमें डालना ही भूल गई थी, वो था अदरक। आप छोटा सा टुकड़ा अदरक का लें और इसमें डालें, और मिठास के लिए आप इसमें गुड़ डाल सकते हैं। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो इसमें 1 चम्मच चीनी डाल दें। आप मिठास अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, और उसके बाद फिर इसे अच्छे से बॉईल कर लें 4 से 5 मिनट के लिए। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, मेरा तो कुछ ज़्यादा ही डल गया, और थोड़ा 5-6 बूंदें हम डालेंगे नींबू की। और उसके बाद आप इसे गरम गरम पीजिए, और ये काला बिल्कुल भी नहीं है। फिर देखिए इसका जादू।